Prem Awale is a young artist based in Kolhapur, Maharashtra. He has never received formal art training, but he was one of the three selected participants at Florence Academy of Art, Italy's summer scholarship art contest. He was able to attend the Advanced Portrait workshop for a month in Italy. Since then, he hasn't looked back and kept working to incorporate all his training into his practice. Coming from a very humble background, Awale hardly had the resources to develop his knowledge of art, but his parents and loved ones were relentless in their efforts to help him achieve his goals. His desire to connect with people through his artwork has been his ultimate objective. His themes are primarily religious and spiritual in nature, but at the same time, he also exhibits his creativity by using modern impressionist techniques. Coming from a traditional Hindu society with its roots in oral traditions, Awale's religious paintings invoke spirituality and devotion within his viewer. From free-flowing lines to the slight tilt of face to the subtle cadence of body contour, all of them reflect on the sophistication and mastery of Awale's skills and the control over his brush. Even the subjects in his painting from day-to-day lives are very clearly presented with beautiful colors, adding so much life to the overall picture. Elusive in the delicate carving of the eyes, expressions on the face, the bending of the neck, and the softness of the body contour enhance the entire viewing experience, making it more blissful and heavenly. The lights and shadows used by Awale in his work have been used by a lot of brilliant pioneering artists to make their paintings more realistic. While talking about his work, Awale says, "My major influences are nature and Indian mythology. In nature, Pancha Mahabhuta, five great elements are earth, water, fire, air, and space inspire me to keep practicing because I can relate them while expressing my emotions into an artwork." For Awale, art is not just a visual language, rather it is a way for him to subconsciously connect to the divine, to the ultimate universal energy. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रेम अवाले। मैं एक आर्टिस्ट हूँ, फिगरेटिव और पोर्ट्रेट के ऊपर मैं काम करता हूँ। हीनाबट आर्ट वेंचर्स का मैं दिल से शुक्रगुजार हूँ, जिन्होंने मुझको मिस्टिक मूड्स इस ऑनलाइन आर्ट कैंप में शामिल करके मुझको अपने आप को पेंटिंग्स के थ्रू रिप्रेजेंट करने का एक मौका दिया है। तो मैं अपनी कुछ जर्नी बचपन से लेके आज तक कैसी हुई और पेंटिंग के ऊपर मेरा क्या थॉट प्रोसेस है, इसको मैं एक छोटे से कुछ शब्दों में आपके ऊपर आपके सामने पेश करता हूँ। तो बेसिकली बचपन से मैं बहुत क्यूरियस था, हर एक चीजों में क्यूरियसिटी मेरे मन में पहले से ही थी। तो इस क्यूरियसिटी के साथ ही मेरा ये कला का जर्नी शुरू हुआ था। मतलब जो भी हम देखते हैं वो क्या है, ऑब्जर्व करना, ये मेरी बचपन से ही आदत रही है। तो हर एक चीज को मैं ऑब्जर्व करके पेंटिंग करना कैसे सीखा, इसका स्टार्टिंग पॉइंट जो था वो मैं जब 2 या 3 साल का रहूंगा, तो मेरे पापा मुझको साथ में बिठा के जो बेसिक ड्राइंग जो होते हैं, कोई भी हम पेड़ या फिर कोई गाड़ी बनाते हैं या व्हीकल्स वगैरह, एकदम सिंपल जो लाइन ड्राइंग होती है पेन से लेके, वो मुझको पेपर के ऊपर वो बना के दिखाते थे। तो वो मुझको इसका चस्का इतना ज्यादा लगा, मतलब वो मैं उसी को साथ लेके फिर मैं दिन भर वो काम करता था। हाथ में जो भी आए मेरे, मतलब पेन आए, पेंसिल आए, पेपर पे करता था, जमीन के ऊपर करता था, दीवारों पे करता था, ऐसे करते करते उसकी मुझको इतनी ज्यादा आदत लगी। मैं बाकी बच्चों से ज्यादा, उन खेल से ज्यादा ड्राइंग में मेरा इंटरेस्ट बढ़ने लगा। ऐसे करते करते फिर हमारे घर में तो कोई आर्टिस्ट वगैरह तो नहीं था, तो सबने बोला कि अगर ये इसका यही इसमें इंटरेस्ट है तो इसको यही करने दीजिए। ऐसे करते करते फिर मैं अपने आप को और सुधारता गया, मेरी क्या गलतियां होती है, मेरा एक्सपीरियंस ही मुझको सिखाता गया, यही मेरा एक गुरु बन गया था। मेरे पेरेंट्स का हमेशा से मुझको सपोर्ट है, तो सीखता चला गया और सीखता आ रहा हूँ और सीख रहा हूँ। तो ऐसे ही करते करते बाकी आर्टिस्ट वो क्या करते हैं, उनका कैसा जर्नी है, ये मुझको हमेशा ही इंस्पिरेशनल रहा है। और उन्हीं को, मतलब उनके बुक्स पढ़ के, अलग अलग आर्टिस्ट के बुक्स पढ़ के, उनका क्या थॉट प्रोसेस है, उनका फंडामेंटल कैसा है, एप्लीकेशन कैसा है, यही करते करते मैं अभी तक यहाँ आया हूँ। बाकी ऐसा फॉर्मल एजुकेशन ये मेरे पास मतलब कभी था ही नहीं। तो बुक्स और एक्सपीरियंस और गलतियां, यही मेरे गुरु कह सकते हैं।
जब भी मैं पेंटिंग करता हूँ, मेरे ख्याल से वो एक मेरा एक जर्नी होता है, स्टार्ट टू एंड, मतलब जहां से हम पेंटिंग स्टार्ट करते हैं और एंड करते हैं सिग्नेचर तक, ये सारे एक यात्रा होती है। और इस यात्रा का जो यात्री है वो हम खुद कलाकार, एक खुद आर्टिस्ट होता है। तो ये जो यात्रा होती है, ये जो जर्नी होती है, ये स्पिरिचुअल होती है। मतलब जब भी हम काम करते हैं, जब भी कोई कलाकार काम करने बैठता है, तो उसका जो कनेक्शन है वो एक अल्टीमेट एनर्जी से उसका कनेक्ट हो पाता है। मतलब उसको समझ नहीं आता कि वो कहाँ है, जगह समय वक्त, इसका कुछ उसको समझ नहीं आता, मतलब इसका कुछ सेंस नहीं होता, तो वो एक फ्लो स्टेट में आ जाता है। और इसी को हम स्पिरिचुअल एक वक्त कहते हैं, और इसी को हम एक कला की यात्रा या जर्नी कह सकते हैं। तो जब भी मैं पेंटिंग करता हूँ तो एक खोसा जाता हूँ उसमें, मतलब कितना मैं काम कर रहा हूँ, क्या टाइम हो रहा है, ये मुझको समझ नहीं आता ऐसा। तो यही काम करते करते मैंने अभी दो पेंटिंग्स इस मिस्टिक मूड पे मैंने बनाई हैं। एक है राधा की पेंटिंग और एक है मीरा की पेंटिंग। मैंने इन दोनों पेंटिंग्स में कृष्ण के लिए जो भक्ति भाव और प्रेम भाव है वो मैंने अपने ओर से जितना हो सके उसमें दिखाने की कोशिश की है। तो इसकी स्टार्टिंग में कैसे करता हूँ, जैसे कि आप अगर मान लीजिए मैं कोई स्टोरी पढ़ रहा हूँ, कोई कंसेप्ट है ऐसे, तो वो स्टोरी पढ़ते पढ़ते मेरे दिमाग में, मेरे मन में क्या ख्याल आता है, क्या इमेजिनेशन आता है, उसको सबसे पहले मैं अपने पेपर पे उतारने की कोशिश करता हूँ रफली। फिर उसके बाद कंपोजिशन, दो तीन ऐसे रफ स्केचेस बना के कौन सा फाइनल कंपोजिशन सबसे ज्यादा अट्रैक्टिव लगता है उसको मैं फाइनल करके, फिर धीरे धीरे सबसे पहले एनाटॉमी की पूरी शरीर रचना कैसी होती है, उसका कंस्ट्रक्शन, लाइटिंग, पर्सपेक्टिव, वैल्यूज की और कलर्स, ऐसे स्टेप बाय स्टेप ये कंस्ट्रक्शन करके फिर मैं अपने कैनवास के ऊपर मैं काम करता हूँ। मैं मोस्टली स्ट्रोक्स में ज्यादा फिनिशिंग वर्क नहीं करता हूँ, इम्प्रेशनिज्म ये मेरी स्टाइल है, तो इसी में मैं काम करता हूँ ज्यादा से ज्यादा। मैं यहाँ पे कलर्स को, कलर से ज्यादा टोनल वैल्यूज, टेम्परेचर, कॉन्ट्रास्ट, क्रोमा, और इन सारी चीजों से, ये जो सैचुरेशन वगैरह चीजें होती है, इस पे मैं ज्यादा फोकस करता हूँ। मेरे ख्याल से कलर्स हम कौन से डालते हैं, ये इससे ज्यादा ये सारी चीजें मैटर करती है। तब जाके वो इम्प्रेशन, वो उस वो जो हम चीज उसमें लाना चाहते हैं वो आ सकती है। बाकी कलर्स जैसे उस अकॉर्डिंग, जैसा सब्जेक्ट है उस हिसाब से मैं उसमें चॉइस करता हूँ। तो जैसे मुझको फील आ रहा है, जैसा मैं उसमें खो सा गया हूँ, उस रिदम से वो अपने आप में कलर्स को चॉइस करता हूँ। तो मेरा ऐसा कुछ फिक्स नहीं रहता कि यही कलर्स को करना चाहिए या वही कलर्स एक्स्ट्रा सेट्स यूज करना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं रहता उसमें। जैसा मेरा मन करे उस हिसाब से मैं उसका चॉइस करता हूँ। सो आप यहाँ पे डेमो नंबर 1 पे राधा की पेंटिंग मैंने कैसे बनाई है स्टेप बाय स्टेप, इसको आप देख सकते हैं। मेरे एक एक स्ट्रोक्स में डिटेल्स काम कैसे करता हूँ, सारा एनाटॉमिक का पूरा कंस्ट्रक्शन कैसे करता हूँ, ये आप उसमें देख सकते हैं। तो मैंने इस पेंटिंग में राधा वियोग, इस भाव को मैंने अपने ओर से जितना हो सके इसको दर्शाने की कोशिश की है। और दूसरे डेमो में जो मीरा की पेंटिंग मैंने बनाई है, उसमें आप देख सकते हैं कि मैंने किस तरह से उसके चेहरे के भाव व्यक्त किए हैं, हाथों से मैंने उसका जेस्चर और ऑल ओवर उसकी बॉडी लैंग्वेज और बैकग्राउंड मैंने कैसे उसमें दिखाया है, और इन सारी चीजों से वो जो भक्ति भाव है वो कैसे व्यक्त हो रहा है। तो आई होप ये दोनों पेंटिंग्स आपको अच्छी लगेंगी। तो दोस्तों, मैं फिर से एक बार हीना भट्ट आर्ट वेंचर्स का दिल से शुक्रगुजार हूँ। आई होप ये जो सारा इवेंट है आपको पसंद आएगा। तो आप प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा आपके फ्रेंड्स और फैमिली में इसको शेयर कीजिए, उनको एक स्पिरिचुअल जर्नी का एहसास होगा और आप इससे बहुत कुछ नया सीख सकते हैं। सारे आर्टिस्ट के आर्टवर्क्स देखिए, उनका जर्नी आप उसमें देख सकते हैं। तो प्लीज़ आप हीना भट्ट आर्ट वेंचर्स इस यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, और उनके फेसबुक पेज पे भी वो सारे अपडेट्स आपको मिल सकते हैं। धन्यवाद।
Thank you.
Mm-hmm.